अस्सलाम वालेकुम गाइस, हम आपको अपना कबूतरों का शौक दिखाते हैं। चलो। ये देखें हमारा शौक, ये देखें, ये लक्का कबूतर है, वो शराजी हैं, वो पता नहीं कौन सी नस्ल। ये देखें लक्का का बच्चा है, ये देखें हम लोगों ने इनको अपने हाथ से पाला हुआ है। हम आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना।